नमस्कार स्टूडेंट, मैं आपको अब पहले मैंने आपको 15 का पढ़ा बताया था। जस्ट अभी मैं आपको 43 का पढ़ा बताऊंगा। सेम चीज़ है बट थोड़ा सा डिफरेंस है। करेंगे तो ईजी है। तो देखते हैं हम 43 का पढ़ा कैसे करना है। जैसे कि मान लो 43 यहाँ 4 है, यहाँ पे 3 है। हमने इधर 4 और इधर 3 का टेबल लिखना है। सामान्य सी बात है, 1 से 10 तक पढ़े हम सभी के याद होते हैं तो हम लिख सकते हैं, और उसी के अकॉर्डिंग बड़े से बड़ा पढ़ा भी है बना सकते हैं। जैसे कि मान लो इधर मैं अब 4 का पढ़ा लिखूंगा। 4 एकम 4, 4 दूनी 8, 4 तिये 12, 4 चौके 16, 4 पाँचे 20, 4 छिके 24, 4 सत्ते 28, 4 आठे 32, 4 निम 36, 4 दहाई 40। सेम इधर 3 है, इधर हम 3 का टेबल लिखेंगे। 3 एकम 3, 3 दूनी 6, 3 तिया 9, 3 चौके 12, 3 पाँचे 15, 3 छिके 18, 3 सत्ते 21, 3 आठे 24, 3 निम 27, 3 दहाई 30। सेम वही चीज़ है। जहाँ से इकाई का अंक है, इकाई है, इकाई, यहाँ से दहाई का अंक शुरू साथ में इसके। तो आपने यहाँ क्या करना है, जहाँ से इसका दहाई का अंक शुरू होता है वहाँ से इसको अंडरलाइन में ले लेना है। ठीक है। अब हम क्या करते हैं, जैसे कि 3 चौके 4 चौके, तो ये लो जी, बिल्कुल दाएं बाएं ध्यान में रखना। अगर ये जैसे 1 2 3 1 2 3, ये नहीं है कि आप इसको भी साथ में ले रहे हो, दोनों का इक्वल होना चाहिए। इसके बीच में प्लस, इसके बीच में प्लस। अब क्या करना है, 4 3 यानी 43, 43 बन जा 43, 43 2 जा 86 यानी 43 दूनी 86 और 43 तिया 129, ये हो गया। इसके बीच में प्लस नहीं लगेगा, इसके बीच में प्लस नहीं लगेगा। अब देखो 16 और 1 17, यहाँ हमारे पास क्या बच जाता है 2, 20 और 1 21, इधर क्या बच गया 5, 24 और 1 25, इधर हमारे पास क्या है 8, 28 और 2 30, इधर क्या है 1, 32 और 2 34, बाहर क्या है 4। सेम 36 और 2 38, पार की तरफ क्या है 7, 40 और 3 43 एंड 0। ये लो जी, ये आपका 43 का टेबल कंप्लीट हो जाता है। ठीक है जी। फिर भी अगर कोई डाउट है आप मेरे नीचे इनबॉक्स में मैसेज डाल के मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है। मेरी वीडियो को जितना उसके लाइक करें, सब्सक्राइब करें। कोई भी समस्या आए तो नीचे मैं मेरे जो है इनबॉक्स में नंबर दे रखे हैं, आप उन पर कॉल कर सकते हैं और पता कर सकते हैं। थैंक यू।